Very good morning to all of you students. This is your English class. Today we will do the remaining part of your lesson number 3, Midas, the Golden Touch. As you all know, it's a story of king, and once there was a king whose name was Midas, and he was very fond of gold. He had a lot of gold in his treasure. But he was not satisfied with the gold he was having. So his lust for gold was not satisfied, we can say. So he was looking for more and more gold. He wished for more gold. His wish was granted. And he got the power of golden touch. He was so happy to possess that power. Initially he was happy. But afterwards, his all happiness disappeared. And what was the cause behind his unhappiness? Usko golden touch ka jo power tha wo bhi mil gaya, but still he was not happy. So let's read out the second part of this story. Today we will know what was the cause of his unhappiness now, because he has already got the power he was looking for, hai na? Abhi bhi wo sad kyun tha, ja kyun wo happy nahi tha, hai na? So wo suspense hai, aaj wo suspense clear ho jayega, pata chal jayega hame ki kya reason tha. Midas ko golden touch ke baad, power milne ke baad, phir bhi wo unhappy tha. He was very hungry. He went to his dining room. Midas was hungry and he went to dining room to have his meal. He sat down on his chair for breakfast. So he sat down on his chair. Obviously he was going to sit down on chair aur uske baad kya hone wala tha? We can assume, hai na? The chair turned into gold because उसकी बॉडी ने जिसको भी टच करना था उसने गोल्ड का हो जाना था, बिकॉज ही वॉज हैविंग दैट पावर. तो उसकी जो चेयर थी, इट वॉज टर्न इन टू गोल्ड. ही टच द प्लेट, आफ्टर वर्ड्स ही टच द प्लेट टू पुट सम फूड इन टू इट, बट द प्लेट वॉज ऑल्सो टर्न इन टू गोल्ड. इट ऑल्सो टर्न इन टू गोल्ड. ही पिकड अप अ स्लाइस ऑफ ब्रेड, eggs and his glass of wine. Usne uthaya slice of bread, eggs or wine ka glass, and everything changed into gold. Har cheez jo jisko bhi wo touch kar raha tha wo gold mein convert hoti ja rahi thi. To we can assume ki kya ho sakta tha ki kis har kisi cheez ko agar wo touch kar raha hai to wo gold ki ho rahi hai, to uski life kaisi ban chuki hogi. Now he was very unhappy. So that was the cause of his unhappiness. Initially he was very happy because उसे golden touch की power मिल गई थी. अब जब उसको reality पता चल रही थी कि touch का मतलब ये थोड़ी है कि जिसको वो मन चाहेगा उसको touch करेगा और वो golden का हो जाएगा, और जिसको वो चाहेगा वो नहीं होएगा. अल्टीमेटली तो उसकी पावर यही पावर उसकी यही कहती है उसको कि हाँ भाई, वो जिस भी चीज़ को टच करेगा वही गोल्ड की हो जाएगी. उसने थोड़ी कोई गॉड को ये कहा था कि इस चीज़ को अगर मैं टच करूँगा तो वो गोल्ड की हो, और उसको नहीं करूँगा तो वो ना हो, है ना? ही फेल्ट हंग्री, उसे भूख लगी थी, एंड थर्स्टी, प्यास भी लगी, बट ही कुडंट ईट एंड ड्रिंक एनीथिंग. बट वो कुछ भी नहीं पी पा रहा था, ना खा रहा था, खा सकता था. वाई? बिकॉज जिस भी चीज़ को ही ट्राई टू टच एंड दैट पर्टिकुलर थिंग टर्न इन टू गोल्ड. हिज लिटिल डॉटर केम रनिंग टू ग्रीट हिम, उसकी बेटी आई उसको ग्रीट करने के लिए, उसको मिलने के लिए. ऑब्वियसली हर डॉटर वॉज ऑल्सो हैप्पी कि उसके पापा के पास गोल्डन टच है ना, गोल्डन टच की पावर है. शी केम टू ग्रीट हिम. ही ओपन्ड हिज आर्म्स टू हग हर, उसने अपनी आर्म्स ओपन की अपनी बेटी को हग करने के लिए, है ना? द मोमेंट ही टच्ड हर, जैसे ही उसने किंग को टच किया,
She turned into statue of gold. His daughter was became a statue. जैसे ही उसने अपनी बेटी को टच किया तो वो गोल्डन स्टैचू में कन्वर्ट हो गई. अलास, इट वॉज गोइंग टू बी डिजास्टर फॉर हेम, है ना. इससे बड़ी बुरी चीज़ और क्या हो सकती है उसके लिए. उसकी बेटी उसके सामने ही उसके टच की वजह से स्टैचू बन गई. शी वॉज नॉट लिविंग बींग नाउ. द किंग क्राइड इन ग्रीफ. तो किंग अभी दुख में चला रहा था, रो रहा था. अलास, व्हाट हैज़ हैपन टू माय डॉटर. ओ, क्या हो गया मेरी बेटी को, वो ऐसे कह रहा था. ही अंडरस्टूड दैट हिज विश हैड बिकम अ कर्स फॉर हिम. उसको जो समझ आ गई थी कि उसकी जो विश है हैड बिकम अ कर्स. कर्स क्या होता है, शराब. उसके लिए एक शराब बन गई है वो विश, थोड़ी हुई है ना, जिसकी वजह से उसकी बेटी ही उसके सामने स्टैचू बन गई और वो खुद भी खा पी भी नहीं रहा था कुछ, बिकॉज हर चीज़ को जिसको टच करता था वो गोल्ड में कन्वर्ट हो जाती थी. ही बिगिन टू वीप. उसने रोना शुरू कर दिया. एंड प्रे टू गॉड. और गॉड को फिर प्रे की उसने. ओ गॉड, प्लीज़ टेक अवे योर गोल्डन टच. उसने कहा, ओ गॉड, अपना जो गोल्डन टच है वो प्लीज़ मेरे से ले लो. आप जो पावर मेरे को दी है वो मेरे से ले लो. टेक अवे योर गोल्डन टच. द गॉड अपेयर्ड. भगवान फिर उसके सामने अपीयर होते हैं, आते हैं. ही प्लीड इट बिफोर गॉड. वो भगवान के सामने मिन्नतें कर रहा है. प्लीड होता है मिन्नत करना, रिक्वेस्ट करना. देयर आर मैनी मोर इम्पॉर्टेंट थिंग्स इन लाइफ देन गोल्ड. माइदस को ये रियलाइज हो गया था. उसने कहा कि अभी जिंदगी में गोल्ड के बिना और बहुत सी चीजें हैं जो इम्पॉर्टेंट है. ही हैड अ लस्ट फॉर गोल्ड. नाउ ही रियलाइज दैट कि देर आर मैनी मोर थिंग्स दैट आर इम्पॉर्टेंट इन लाइफ देन गोल्ड. बहुत सी और चीजें भी हैं जिंदगी में जो इम्पॉर्टेंट है बिना गोल्ड के. ऑफकोर्स वी नीड फूड टू लिव. अब वो फूड ही नहीं खा पा रहा था, है ना, तो उसके बिना वो सर्वाइव कैसे करता. ही कुडंट ड्रिंक वाटर. कुछ भी नहीं खा पी रहा था वो, है ना. तो अब उसे रियलाइज हो रहा था कि इम्पॉर्टेंट लाइफ में है क्या. व्हाट आर द इम्पॉर्टेंट थिंग्स इन लाइफ देन वेल्थ एंड गोल्ड. आई वॉन्ट माई डॉटर बैक. उसने कहा कि मेरे को अपनी बेटी वापस चाहिए. आई कैन नॉट लिव विदाउट फूड ईदर. इवन मैं फूड के बिना भी नहीं सर्वाइव कर सकता, नहीं रह सकता फूड के बिना. द गॉड टोल्ड हिम टू गो एंड बैथ इन द हॉली रिवर पेक्चोलेस. गॉड ने उसको कहा कि वो जाए और जाके स्नान करे जो हॉली रिवर है, सेक्रेट रिवर है, पेक्चोलेस. पेक्चोलेस वॉज द सेक्रेट रिवर ऑफ देयर किंगडम. ग्रीक जो लोग थी उनकी जो हॉली रिवर है, पेक्चोलेस है, जैसे हमारी है दी गंगा है, है ना. द सेक्रेट रिवर ऑफ इंडिया इज गंगा ना. ही ओबेड. उसने माना. एंड When he came out of it, जैसे ही उसने स्नान करके वो बाहर आया, his golden touch had disappeared. जो पावर थी golden touch की वो disappear हो गई. Disappear होना क्या होता है, खत्म हो जाना, ना दिखाई देना, जा चले जाना. He took some water in a jug. उसने थोड़ा सा पानी लिया जग में and sprinkled it on the statue. और उसने उसको स्प्रिंकल किया स्टैचू के ऊपर. विच स्टैचू? यस, योर गेस इज राइट. वो स्टैचू किसका था? उसकी डॉटर का. एट वंस हिज डॉटर केम बैक टू लाइफ. जैसे ही उसकी बेटी को जिंदगी वापस मिली, शी सेड दैट शी हैड अ बैड ड्रीम. उसने कहा कि उसको एक बुरा सपना आया था, उसको एक बुरा सपना दिखाई दिया. द किंग थैंक टू गॉड. अब जो किंग था उसने भगवान को थैंक यू बोला. ही डिस्ट्रीब्यूटेड मोस्ट ऑफ हिज वेल्थ टू द पुअर. उसने अपनी ज़्यादा से ज़्यादा जो वेल्थ थी वो लोगों में डिस्ट्रीब्यूट कर दी. जो लोग पुअर थे एंड नीडी पीपल, जिनको ज़रूरत थी, एंड लिव्ड अ हैप्पी लाइफ.
और उसने एक हैप्पी लाइफ जिसे बोलें वो जी उसके बाद. और इस एट द एंड व्हाट डिड वी लर्न, व्हाट एग्जैक्टली इज द मॉरल ऑफ द स्टोरी? इट इज दैट वी शुडन्ट डिजायर फॉर मोर एंड मोर. वी शुड ट्राई टू बी सेटिस्फाई विद द थिंग्स वी हैव. वी शुड थैंक गॉड व्हाटएवर वी आर ब्लेस्ड विद. And we shouldn't be greedy. So greed is the reason behind all the evils. Evils होती है बुराइयाँ बेटा. और जो greed है वही जितनी भी बुराइयाँ हैं उसका root cause होती है ना. तो we shouldn't be greedy. We should try to be happy. Whatever we have, we should try to find happiness in the things we are blessed with. सो गॉड ने हमें जो भी दिया है उस चीज़ को लेके हमें गॉड का थैंकफुल होना चाहिए और ग्रीडी नहीं होना चाहिए हमें. माइदस था ना ग्रीडी, उसके पास इतना गोल्ड था, स्टिल ही वॉज लुकिंग फॉर मोर गोल्ड. तो एंड पे क्या हुआ, जिस चीज़ के लिए वो पूरा हैप्पी था कि अब मेरे को गोल्डन टच मिल गया, लास्ट पे वही उसके लिए कर्स साबित हुई ना. तो फिर उसी माइदस ने, जिसने पहले ये विश किया था कि मेरे पास पावर आ जाए कोई ऐसी गोल्डन टच वाली, उसी माइदस ने बाद में भगवान को फिर से प्रे की कि मेरे से ये पावर ले ली, है ना. तो इससे लेसन यही मिलता है कि हमें गॉड ने जो भी दिया है, जो भी ब्लेसिंग्स दी है, वी शुड ट्राई टू फाइंड हैप्पीनेस इन दैट. और अपनी ग्रीड को कंट्रोल में करना है. वी शुडंट बी ग्रीडी. अपनी डिजायर्स को कंट्रोल में करना है, है ना. आई होप दैट यू ऑल लर्न दिस लेसन वेरी वेल. ऑल ऑफ यू लर्न द लेसन दैट वी शुडंट बी ग्रीडी. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. हैव अ गुड डे. गुड बाय टू यू ऑल.